जी नाजरीन, आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। नथ्यागली के इलाके कुंडी में नाखुशगवार वाक़या पेश आया, जहां पर बर्फानी तोदा गिरने से कई गाड़ियां हादसे का शिकार हो गईं। ज़राए के मुताबिक इस नाखुशगवार वाक़ये में अब तक एक खातून और 4 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं और मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। 4 गाड़ियां रोड से नीचे गिर गईं। ज़राए के मुताबिक अब तक 19 अफराद को रेस्क्यू कर दिया गया है, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हॉस्पिटल का रास्ता तक बंद है, जिसमें एम्बुलेंस का आना जाना नामुमकिन है। अस्पताल का रास्ता बंद होने की वजह से डॉक्टर और उनका सारा स्टाफ सड़क पे आ गया ताकि मरीजों को यहाँ से फर्स्ट एड देकर एबटाबाद भेजा जाए। उनकी इंतहा है कि अस्पताल का रास्ता बंद, मेन रोड बंद और सड़क में क्रॉसिंग तक नहीं बनी हुई है। जरा सा तोदा है और 4 गाड़ियां या 3 गाड़ियां नीचे चली गई। उनकी इंतहा ये हादसा रोड बंद होने की वजह से है। अगर रोड बंद न होता तो ये हादसा न होता। तो इल्तजा है अक़वाम बाला से कि खुदा के लिए एबटाबाद से ऊपर का भी रुख करे, ताकि गर्मियों में तो सारे ट्राउट मच्छियों की तरह ऊपर का रुख करते हैं, लेकिन सर्दियों में भी कोई आकर देखे। अल्लाह की मखलूक इधर ऊपर रह रही है और आप लोगों को टैक्स दे रहे हैं और यहीं से कमा कर लोगों को टैक्स अदा किए जा रहे हैं। ये डॉक्टर साहब कुछ डॉक्टर साहब जो इमरजेंसी की सूरत में ऊपर लीक्स होटल के आगे आए हुए हैं, मैं उनसे बात करूंगा। मेरा नाम डॉक्टर वैस है, मैं इंचार्ज सिविल हॉस्पिटल नथ्यागली हूँ। अभी हमने सुना है कि 2-3 घंटे पहले यहाँ पे कोई कैजुअलिटीज़ हुई हैं, कुल्ला के करीब कोई गाड़ियाँ स्लो स्लाइड में फंसी हैं और हमें DHO साहब ने इन्फॉर्म किया है कि आप इमरजेंसी सर्विसेज दें, लेकिन क्योंकि हॉस्पिटल का रास्ता बिल्कुल बहुत डेंजरस है, उसके ऊपर कोहरा जमा हुआ है, फुली उसको क्लियर भी नहीं किया गया है, तो कोई भी एम्बुलेंस का नीचे जाना और फिर वापस हॉस्पिटल से ऊपर आना बहुत मुश्किल है। तो इसलिए मैं और मेरा स्टाफ फर्स्ट एड की सारी मेडिसिन के साथ यहाँ पे मौजूद है लीड्स होटल की पार्किंग में, और इंशाल्लाह किसी भी इमरजेंसी भाई इंशाल्लाह आप जो है ना आपकी पूरी फैमिली सेफ है और आप भी इंशाल्लाह बेहतर है। इंशाल्लाह बेहतर है।